आपके सामने है रेलवे के दो रंग बिरंगे सवाल, जल्दी से इनको सॉल्व करके बताओ कि क्या आएगा। देखिए प्यारे दोस्त, ये आप जानते हैं कि अगर किसी भी संख्या का अंडर रूट करते हैं तो इसका मतलब है पावर 1/2। यहां 7 का अंडर रूट, फिर अंडर रूट, फिर अंडर रूट, फिर अंडर रूट, फिर अंडर रूट किया गया मेरे दोस्तों। कितनी बार? 5 बार। तो मेरे दोस्तों अंडर रूट का मतलब होता है पावर 1/2। कुछ भी नहीं करना मेरे प्यारे भाई, इस सवाल की जो वैल्यू आएगी वो 2 की 5 बार गुणा, 2 दूनी 4, दूनी 8, दूनी 16, दूनी 32, यानी कि 7 की पावर 1/32 या फिर 7 का 32वां रूट आएगा। लेकिन अगर क्वेश्चन ये है, कुछ नहीं लिखा हो तो अंडर रूट है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी मेरे प्यारे भाई? ये भी मल्टीप्लाई होगा। 7 का पहले अंडर रूट है, फिर क्यू रूट, फोर्थ रूट, फिफ्थ रूट, सिक्स रूट, 2 तिया 6, चौक 24, पंजे 120, छिक्का 720। तो 7 का 720वां रूट आपको निकालना था। बस इतना सा कंसेप्ट सीखना।